हेलो फ्रेंड, मैं आपका दोस्त दिलीप वारे। आप देख रहे हैं एसी टेक्नीशियन सपोर्ट टीवी। आज हम देखेंगे विंडो एसी में सीएच प्रॉब्लम को दूर करते हैं। ठीक है, एसी पीसीबी सर्विस सेंटर रायपुर छत्तीसगढ़ में आपका स्वागत है। आज हम विंडो एसी सीएच का प्रॉब्लम को हम कैसे दूर करेंगे। रिमोट यहाँ पर चला रहे हैं, ऑन ऑफ भी हो रहा है और यहाँ पर टेम्परेचर भी अप और डाउन हो रहा है, फिर भी ये एसी काम नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं काम कर रहे? क्योंकि यहाँ पर डिस्प्ले में सीएच का एरर आ रहा है। यहाँ पर अलग से और पावर सप्लाई लगा हुआ है, जिसको हमने यहाँ पर न्यूट्रल फेस दे के डायरेक्ट न्यूट्रल फेस से चला रहे हैं। तो यहाँ पर टेम्परेचर अप और टेम्परेचर डाउन की बटन को एक साथ पुश करने के बाद थोड़ा देर रखने से पुश बटन इस तरीके से थोड़ा देर रखने के बाद क्या होता है, ये सीएच हट जाता है। लेकिन ये दोनों बटन यहाँ पर काम ही नहीं कर रहा है। ठीक है, कोई बटन यहाँ पर काम नहीं कर रहे, तो अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे? तो सबसे पहले हम इसको डिस्प्ले को पीछे से निकाल के हम शॉर्ट करेंगे, मतलब अप और डाउन बटन को एक साथ। ठीक है, तो ये दूर हो जाता है। अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब तो बिल्कुल यार, हक है मेरा, कर दीजिएगा। ठीक है, और शेयर तो बनता ही है। चलिए आगे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप कर देते हैं, उसके बाद इसके पीछे में देखते हैं। ठीक है, पीछे में 2 नट लगा हुआ है यहाँ पर, इसको खोलिए पहले। देखिए, ये पीसीबी को हम यहाँ पर खोल लिए हैं। यहाँ पर ये डिस्प्ले के साथ जो पिन लगा रहता है, ये देखिए, ये पट्टी जो लगा है, डिस्प्ले का ये पट्टी लगा है यहाँ पर। अब यहाँ पर हम ये जो 3 पॉइंट है, 1 2 3, 1 और 3 और 1 और 2 टेम्परेचर अप और टेम्परेचर डाउन का काम करता है। तो देखते हैं, यहाँ पर चालू कर देते हैं। ये हमने चालू कर दिया है। यहाँ पर CH लिख के आ रहा है। ठीक है, CH लिखा हुआ है। अब यहाँ पर जो है, तीनों को साट करेंगे एक साथ। तो इसके लिए पेचकस पकड़ते हैं, लीजिए, और साट कीजिए उसको। तो जैसे ही टिक का आवाज़ आएगा वैसे ही ठीक हो जाएगा। ये नहीं, धीरे से साट होगा तो ये होगा। ये देखो, ये पकड़ो पहले, इसमें करके देखो, अप और डाउन करो पहले। ठीक है, और उसको भी पकड़ो। हाँ, अब तीनों को एक साथ वहाँ पर टच करो। थोड़ा देर दबा कर रखे रहो। नहीं हुआ क्या? टच ठीक से हो नहीं रहा है, इसलिए ऐसा हो। टच अच्छे से करो, ऐसा करके। नहीं हुआ, साट करो, ठीक से साट करो उसको। थोड़ा सोल्डिंग लगा दो अच्छा से, हो नहीं रहे तो। हुआ, टिक की आवाज़ आया, छोड़ो।
फॉल्ट फाइंडिंग हो चुका है। यहाँ पर देखिए ये ठीक हो गया, CH का प्रॉब्लम दूर। अब यहाँ पर CH लिख के नहीं आएगा, बाकी सब फंक्शन काम कर रहा है। तो थोड़ा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ इसमें। यहाँ पर 3 स्पीड है, 1 2 3, और ये रहा यहाँ पर स्विंग का है, न्यूट्रल और फेस। और ये ट्रांसफार्मर के लिए यहाँ से निकलता है। तो यहाँ पर एक दूसरा पावर बॉक्स दिया हुआ है, SMPS पावर सप्लाई, SMPS पावर सप्लाई है ये। और यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर ये फेस देते हैं यहाँ लाइन पे, और ये आउटपुट है, फ्यूज है, सेफ्टी कंडेंसर, रिले, ठीक है। और ये रहा सेंसर। ओके दोस्तों, बाय, फिर मिलते हैं।